सरसों का साग है ले अभी अच्छा नूरानी ने चलाया तेरी ने और डोडे पत्ते तोड़ते पीले नूरानी ने चलाया कोई दंदल नहीं तोड़ी शेरू बैठा था बस तू तो बैठ फिर मैं कह मना तू बैठ के की करेंगी तू तू ढीला काटे ना काटे नीचे मुझसे तोड़ अच्छा पत्ता तो फिर कोई ना ठगी मार दूंगी तेरे पता था ही है मेरा फिर मैं मेथे तोड़े पालक तोड़ी फिर मैं कहा बराबर ਟੱਕ ਜੀਆਂ ਰੋਟੀਆਂ ਦੇਖ ਰਹਾ ਰੜ ਕੇ ਜੇ ਤਾਂ ਤੂੰ ਬੈਠਣਾ ਹੈ ਤਾਂ ਦੇਖ ਲੈ ਤੂੰ ਚਿਹਰਾ फिर हम तो चले सूज लेके हार काबी है ना क्या हाँ जी होगा ਰੜ ਕੇ ਦੇ ਰੋਟੀ ਦੋਨੇ ਪਾਸੇ आके दे मेरे कॉलेज ਜੀ ਫਿਰ ਖੀਰ ਬਣਾ ਲੈਂਦੇ लाया वो साग ना फिर कल ਹੂੰ